हेलो दोस्तों, एशियन पेंट्स मिक्सर मशीन, ये पुट्टी मिक्सिंग मशीन है। तो ये मशीन मेरे पास रिपेयर करने लेके आया, बोल रहा था मशीन बहुत ही ज़्यादा साउंड दे रहा है। तो मशीन को पहले हम चेक करके देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है। मैंने भी देखा मशीन में बहुत ज़्यादा साउंड है। आप मशीन को देखिए, ये मशीन देखने में तो बहुत ही अच्छा लगेंगे, खोलने के बाद आपको दिखाएंगे। तो इसमें कार्बन जो फिटिंग होता है वो थोड़ा अलग होता है। पहले आपको कष्ट होता है, बहुत दिन बाद जब भी खोलते हैं ना थोड़ा कष्ट होता है। आपको देख के खोलना है, कैसे हम खोले हैं आपके साथ शेयर करते हैं। आप पहले देख मशीन को हम खोलते हैं। तो ये जो काम है ना, मेरे पास पहली बार लेके आया है, मैं भी इससे पहले इसको खोला नहीं है। तो मेरे को भी ज़्यादा जानकारी नहीं है। पहले इसमें जो रॉड है ना, रॉड को हम खोल लेते हैं। खोलने के बाद धीरे धीरे करके मशीन को खोलते हैं, थोड़ा टाइम लगा है। तो आपके साथ जो रियल है, मैं जैसे काम सीखता हूँ, सभी ने सीखते हैं, कैसे काम को सीखते हैं आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वीडियो को देखिए। पीछे वाला बैक कवर ओपन करना है। इसमें 4 स्क्रू होते हैं, पहले 4 स्क्रू को खोलना है, उसके बाद इसको हम ओपन कर पाएंगे। मशीन में बहुत सारे स्क्रू है, 26 स्क्रू से फिटिंग है। तो यहाँ पे 4 है, तो हम आपको खोल के दिखाते हैं। तो इसमें पहले आपको एक जो रेगुलेटर होता है ना, उसमें एक सर्किट होता है, सर्किट से इसको कम ज़्यादा करते हैं। तो इसमें कार्बन हमें बाहर काटना है। तो मैंने देखा इसमें कार्बन का सिस्टम थोड़ा अलग है। तो जब भी हम कुछ नया काम करते हैं, पहले हमें देखना पड़ता है, बहुत ही सावधानी से काम करना पड़ता है। उसके बाद हम जब भी फिटिंग करेंगे ना, तो सब कुछ इजी हो जाता है। तो कैसे हम काम किए आपके साथ शेयर करते हैं।
मैंने एक कार्बन होल्डर को बाहर कर रहे हैं, बहुत ही सावधानी से बाहर किए, बड़े से बाहर हो गया है। देखिए इसमें जो कार्बन होल्डर का फिटिंग्स है ना, थोड़ा अलग है। तो ये बहुत ही इजी से ओपन हो जाता है। तो इसमें बहुत दिन से खुला नहीं था, इसमें जो पुट्टी का डस्ट होता है ना, उसके अंदर बड़े से लॉक हो गया है, बहुत ही ज़्यादा टाइट है। तो जब भी इसको खोल रहे थे बहुत ज़्यादा कष्ट हो रहा है। तो आपको कैसे खोलना है, इसमें जो वायर होता है ना, वायर को आपको प्लास की मदद से थोड़ा सा खींच के बाहर काटना है। आपको कॉमीटर के अंदर थोड़ा नीचे रहेगा, आगे से बाहर रहेगा, थोड़ा सा ऐसे करने के बाद धीरे धीरे करके बड़े से ओपन हो जाता है। तो खोलने का तरीका ये सही है। तो कैसे मैं खोले आपका साथ शेयर किया, बहुत ही ज़्यादा कष्ट हुआ है मेरे को खोलते हुए। मैंने सोच रहा था इसमें जो बैरिंग है ना, बैरिंग का गार्ड है थोड़ा, सभी मशीन में जैसे 600 मशीन में थोड़ा उभरा हुआ है, ऐसे होने से हम बाहर से खींचने से नहीं आएंगे। देखिए इसमें आर्मेचर घर्षण हो रहा है, तो शायद बैरिंग ख़राब है। और इसमें कार्बन ऐसे लगाने के बाद भी आप खींच के बाहर कर सकते हो, नहीं बाहर कर भी सकते हो, नहीं कर भी सकते हो। तो आपको कार्बन खोल के ही बाहर करना वो सही होता है। तो हमें गियर बॉक्स ओपन करना है, इसमें फील भी मार हो रहा है, खोल के फील को भी चेक करना है। फील को खोल के चेक करना है, इसमें प्ले रहेगा तो हमें इसको ठीक करना है। तो हम इसको खोल के चेक करेंगे। थोड़ा फास्ट में इसमें स्क्रू को हम खोल लेते हैं, बहुत सारे स्क्रू है, देखिए मशीन में कितने स्क्रू है। तो मशीन आपके पास रहेगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा, नहीं रहते हैं तो थोड़ा टाइम लगता है। मेरे पास तो मशीन नहीं है, मशीन है, मशीन से काम करना मेरे को अच्छा नहीं लगता, थोड़ा टाइम लगा है। तो मैंने बोर हो गया था स्क्रू को खोलते हुए, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा है। तो आप जब भी ऐसे कवर को ओपन करते हो
तो आपको स्क्रू ड्राइवर इसके अंदर डाल के खोलना नहीं है, वो सही नहीं होता है। आप लकड़ी से ठोकना, लकड़ी से ठोकने से वाइब्रेशन होता है, वाइब्रेशन होने के बाद बढ़िया से ओपन हो जाता है। मैं कैसे ओपन कर रहा हूँ देखिए, बहुत ही सावधानी से काम को करना है। तो मेरा जो काम है सबसे अलग होता है, तो रियल है, तो आपके साथ शेयर करें। देखिए बड़े से ओपन हो गया। तो इसमें फ्यूल कॉइल अंदर से है, तो फ्यूल कॉइल हमें खोल के चेक करना है। खोल लिया है उसको, सभी कुछ हम चेक कर रहे हैं। ये रेगुलेटर है, जैसे वॉल्यूम रेगुलेटर का स्विच है उसमें कनेक्शन है। स्विच नॉर्मल स्विच है, उसमें रेगुलेटर सिस्टम है, उसमें कम ज़्यादा होते हैं। तो इसमें स्विच भी अच्छे है, मैंने इसमें फंक्शन देखे हैं। तो पहली बार जब कुछ देखते हैं ना, उसमें कुछ देखना पड़ता है, सब कुछ बारीकी से चेक करना है, तब हम इसको बाद में जब भी खोलेंगे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। एक काम मेरे पास जो भी लेके आता है नया काम, तो बारीकी से सभी पेयर पास को देखते हैं, बड़ी से चेक कर लेंगे ना, तो दिमाग में उसका स्टोरेज बन जाता है। जब भी मेरे पास ऐसे मशीन लेके आएंगे उसका काम हम जल्दी कर सकते हैं। एक बार काम करने के बाद मेरे मेमोरी में स्टॉक हो जाता है, जितने दिन बाद हम काम करेंगे ना याद रहते हैं। बिल्कुल प्ले नहीं है, बड़े से हम इसको फिटिंग कर लेते हैं। फिटिंग करने के बाद इसमें हम गियर बॉक्स को हम ओपन करेंगे, गियर बॉक्स चेक करेंगे मशीन में क्या हुआ है, साउंड क्यों हो रहा है। गियर बॉक्स को लकड़ी के ठोक के ओपन करेंगे, धीरे से ठोकने से बड़े से ओपन हो जाता है। देखिए बड़े से ओपन हो गया है। उसके बाद मैंने देखा इसमें एक पैकिंग है, तो इसमें पैकिंग से फिटिंग है। और इसमें जो गियर है ना, गियर में ग्रीस देख के लग रहा है बहुत ही ज़्यादा मशीन पुराना है, बहुत दिन से चल रहा है। तो इसमें गियर तो बिल्कुल ठीक लग रहा है। इसमें साउंड होने का क्या वजह है, इसमें ग्रीस नहीं है, इसी वजह से हो सकता है। तो हमें खोल के चेक करना है, बारीकी से सभी गियर को चेक करना है। तो हम कुछ सामान लेते हैं, उसके ऊपर रख के हम इसको खोलेंगे, नहीं तो ज़मीन पे गिर जाने से ख़राब हो सकता है। अगर थोड़ा लॉक है तो उसको ओपन करके चेक करना है, आर्मेचर भी बाहर करना है।
मेरे से बाहर हो गया है। तो मैंने देखा इसमें आर्मेचर में छोटे वाला जो गियर है ना वो ख़राब हो गया है, तो इसी वजह से साउंड दे रहा है। तो हमें बढ़िया से चेक कर लेना है। देखिए इसमें गियर ऐसे है और गियर के नीचे एक छोटे से स्प्रिंग है, उसमें ऑयल पैड भी है। तो उसमें बैरिंग का साइज़ मेरे को बहुत ही छोटा लगा। बैरिंग का साइज़ है 609, पीछे वाला बैरिंग का साइज़ है 608। गियर को ओपन करने के लिए मैंने हाथों से पकड़ के गियर को ओपन कर लेते हैं। तो आप ऐसे करके नहीं पकड़े तो अच्छा रहेगा, हाथ कभी कभार कट जाता है, तो कपड़ा से पकड़ के खोल लेना। इसमें गियर और आर्मेचर ख़राब हुआ है तो गियर आर्मेचर उड़ा देना है। मिल जाएंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे। इसमें आर्मेचर जल्दी नहीं मिलता है, ऑर्डर देना है, थोड़ा टाइम लगते हैं। और इसमें जो स्पीड है ना कम ज़्यादा जो होता है ना स्विच की मदद से करते हैं। और बर्जर कंपनी का एक मशीन है, उसमें गियर रहते हैं, छोटे बड़े गियर होता है, आपको नॉब देते हैं, नॉब को आगे पीछे करने से कम ज़्यादा स्पीड होते हैं। जैसे बाइक में गियर को कम ज़्यादा करने से स्पीड कम ज़्यादा होता है ना, इसमें जो बर्जर कंपनी मशीन है उसमें सेम सिस्टम यूज़ की है। मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। तो इसमें जो टेक्नोलॉजी है ये भी अच्छा है। तो इसमें मेरे को आर्मेचर थोड़ा कमी लगा है, उसमें आर्मेचर तो बिल्कुल ठीक है, इसमें बैरिंग थोड़ा बढ़ा देता तो और भी अच्छा रहता, जल्दी गियर ख़राब नहीं होता।